मोटर ला ली है। केबल है ये।
और इधर लगाना है जी। ठीक है। ठीक है। Okay. Okay. एक एक खा पाएगा ना पूरा इतना ही चाहिए जरा ला बेटे पते समझ गए होंगे आगे हो जाएगी। itu benar-benar gini
ਬਾਹਰ ਜ਼ੋਹਰ ਦੀ ਨਾਲ ਪੈਸੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਲਦੀ ਆ ਯਾਰ। ਹਲਾਈ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਮੇਰੀ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਤਾ ਲਿਆ ਰੱਖ ਉਹਨੇ ਫੁੱਲ ਕੱਟਣੇ। ਆਈ ਪਾਣਾ ਭਰ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਬੰਦ बस साफ कर लेना चल साफ ये हो साइड में एक रह गई ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਲਈ ਦੋ ਹਿਸਾਬ ਕਰ ਪੈਣਾ। हाँ क्या है वो दे दे ਸ਼ੈਪਰ ਚੋ ਕੇ ਲੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਲੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਆ। ਮਰਦਾਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦੇ ਗਿਆ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਅੱਡੇ ਦੇ ਕਰਾਣੀਆਂ ਹੋਰ ਅੱਡੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਈ ਯਾਰ ਵਾਲੇ ਅੱਡੇ ਦੇ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਦੇਣਾ ਤੈਨੂੰ। में पैक हो गए हेलो वीला भी वीला भी तो एक बात ये दिखता है ना चलो डोरी बराबर कर ले नाले अभी गांडे बांध लेकिन कभी हाथ रहा है कोई बाल खोल ना आप भी सारे ये तो आप सारा दिन ऐसे बैठे रहते नहीं मैंने तो आपको पहले ओ यार इधर आ मैं चल रहा हूं आज बैठे के बड़े काम है ऊपर तो खैर जो भाई काम कर रहे थे तो उसका तो कोई नहीं है बड़े भाई की बनी है उसकी हाँ ये
रास्ते में पकड़ेंगे भी तो मेरे ख्याल से चलाना आयो हेलो अब ये मार्केट में जाए डालेगा भी व्यू लेना आया हुआ है वो जाने लगी अब ये नहीं अब ये मार्केट में जाए सही है नहीं बस ठीक है अब 5 स्टार होगा